नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्वेदा टिप्स पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। लकवा, पुरानी खांसी, बवासीर, सफ़ेद बाल, सफ़ेद दाग के लिए ज़बरदस्त आयुर्वेदिक घरेलू उपाय। दोस्तों, 9 रोगों की अद्भुत दोस्ती। सफ़ेद दाग, लकवा, कोढ़, क्षय, पुरानी खांसी, बवासीर, सफ़ेद बाल, स्मरण शक्ति के लिए जबरदस्त घरेलू नुस्खा है। इसमें शुद्ध गंधक का प्रयोग किया जाता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इसके लिए आवश्यक सामग्री तथा दवा बनाने का तरीका। दोस्तों, लोहे की कढ़ाई में 1 किलो गंधक और 250 ग्राम घी डालकर आंच पर गला लें। इसके बाद पहली शुद्धि के अनुसार मिट्टी की नाग में गंधक से दुगना दूध भरकर उसके मुंह पर एक नया पतला कपड़ा गीला करके बांध दें और उस गंधक को उस कपड़े के ऊपर छोड़कर करछी से चलाते रहें जब तक कि सारा गंधक नाद में न गिर जाए। अब उस गंधक को नाद से निकालकर फिर नए दूध से शुद्ध करें। इस तरह 3 बार करने पर गंधक शुद्ध हो जाता है। ध्यान रखें, गंधक की शुद्धि में दूध के ऊपर जो घी तैरता हुआ दिखे उसे इकट्ठा करके एक बर्तन में भरकर रख दें। इसका उपयोग बाहरी मालिश के रूप में करने से खाज, खुजली और अन्य त्वचा से संबंधित सभी रोग ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, जो हमने आपको ये विधि बताई, इस विधि से शुद्ध किए गए गंधक की 750 मिलीग्राम मात्रा में गाय का घी 30 ग्राम और 250 ग्राम दूध के साथ खाली पेट सुबह सुबह लेते रहने से 20 दिन में सफेद दाग, खुजली और फोड़े मिट जाते हैं। दोस्तों, स्थानीय वैद्य की देखरेख में यदि इसका प्रयोग 2 महीने तक किया जाए तो शरीर सभी रोगों से मुक्त हो जाता है और अगर 1 साल तक सेवन कर लिया जाए तो बुढ़ापे के लक्षण भी दूर हो जाते हैं। इस तरह इस शुद्ध गंधक की 750 मिलीग्राम मात्रा में 750 मिलीग्राम उत्तम किस्म की हड़ के साथ बारीक पीसकर बैंगन के बीजों के तेल में चिकना करके खाने से और ऊपर से 12 घंटे बाद तरावट देने वाली चीज खाने से कोढ़, लकवा, टीबी, पुरानी खांसी और बवासीर मिट जाता है। यहाँ तक कि सफेद हुए बाल भी काले हो जाते हैं और आगे भी काले ही निकलते हैं और व्यक्ति की स्मरण शक्ति बढ़ती है। दोस्तों, इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसके प्रयोग से पूर्व वेचन के द्वारा पेट की शुद्धि बहुत अधिक जरूरी है। साथ ही इस्तेमाल के समय में खटाई, नमक, गर्म चीजें, ज्यादा मेहनत और संभोग से पूरी तरह से आपको दूरी बनाकर रखनी है। तो दोस्तों, अगर आप भी स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इस प्रयोग का उपयोग करके आप बहुत सारे रोगों से मुक्ति पा सकते हैं, जैसे बवासीर, सफेद दाग, लकवा, पुरानी खांसी। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।